हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों, आज हमने जो सर्वे कराया था जवाहर नवोदय विद्यालय के जो जेएससी का पोस्ट आया है उसके लिए। तो ये सर्वे इसलिए कराया था दोस्तों, ताकि यह पता चले कि यह जो स्किल टेस्ट का रिजल्ट जारी किया गया है, यह रैंक वाइज है या रैंडम है। तो इस सर्वे में दोस्तों बहुत सारे लोग तो नहीं पार्टिसिपेट किए, फिर भी इसमें 28 लोग अभी तक पार्टिसिपेट कर चुके हैं। और इस सर्वे का रिजल्ट का मैं आज एनालिसिस कर रहा हूँ और इसके आधार पर बताऊंगा कि इसमें कौन कौन लोग पार्टिसिपेट किए और उन्होंने जो मार्क्स भरे हैं उसके आधार पर ये बताऊंगा कि यह रैंडम है या रैंक वाइज। तो दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हो कि पहला जो सचिन शर्मा, मैंने जो रैंक वाइज बताया था, उन्होंने रैंक यानी सीरियल नंबर उसको मैंने सॉर्टिंग कर दिया हूँ असेंडिंग ऑर्डर में, और उसी आधार पे उनका मार्क्स भी सॉर्ट कर दिया हूँ। तो पहला हम देख सकते हैं कि सबसे पहला रैंक बताया था जिन्होंने, सचिन शर्मा जी, और उन्होंने बताया था कि मेरा 100 मार्क्स है। तो मैं जो लिस्ट आया है टाइपिंग टेस्ट का, उस लिस्ट में देखता हूँ कि उनका नाम किस में है। तो सचिन शर्मा जी, उन्होंने बताया था कि उनका रैंक 1 है। हालांकि उनका इसमें तो 1 नंबर पे नाम नहीं है, इनका नाम 3 नंबर पे है। तो फिर भी ठीक है, हो सकता है उन्होंने गलती से 1 कर दिया हो। तो इनका नाम 3 नंबर पे है। और उसके बाद है लौ कुमार, इन्होंने 92 नंबर बताया है। और इनका नंबर भी इनका इनका भी इन्होंने सही बताया है। लौ कुमार 92 नंबर पर जाके देखते हैं इनका है कि नहीं। तो 92 में गए और इन्होंने देखो, अब सही इन्होंने बताया है, बिल्कुल सही इन्होंने बताया है लौ कुमार जी। तो जिन्होंने जेनविन भरा है, तो उनको बताना चाहता हूँ कि आप बहुत अच्छा किए। उसी के आधार पर बताओ, अगर आप जेनविन नहीं भरते तो यह एनालिसिस करना बहुत मुश्किल हो जाता दोस्तों। तो बहुत सारे, लगभग 98 99% लोगों ने जेनविन नहीं भरा है, एक दो को अगर छोड़ दिया जाए। अगर ऋचा सिन्हा के देखें, इन्होंने 124 बताया, देखते हैं कि 124 पर ऋचा सिन्हा है कि नहीं। तो अब यहाँ जाकर देखते हैं कि 124 पर ऋचा सिन्हा है। तो दोस्तों, मैक्सिमम लोगों ने जो भरा है सही भरा है, इसके ऑथेंटिसिटी पर कोई डाउट नहीं किया जा सकता। तो अब देखते हैं कि इस आधार पर क्या ये रैंडम है या रैंक वाइज। तो हम यहाँ दोस्तों देखते हैं कि जिन्होंने 1 रैंक बताया था, हालांकि उनका 1 रैंक नहीं है, 3 है, तो उन्होंने 100 बताया था। तो जिन्होंने मार्क्स बताया था, तो ये ठीक है, मैंने सही बताया था। और जिन्होंने 92 बताया है, उन्होंने बताया कि मालूम नहीं है। तो 92 पर देखते हैं, तो उनका सही है। तो इनका भी रैंक 2 होना हमारे हिसाब से सही ही है। ठीक है दोस्तों, इस सर्वे में तो इनका रैंक 2 हो गया, लेकिन हालांकि इनका नाम 92 में है, मैंने देखा भी है, आपको भी दिखाया, आपको भी। तो और जैसे जैसे आप देख रहे हो रैंक बढ़ते जा रहा है, रैंक बढ़ते जा रहा है, उस हिसाब से देखो क्या मार्क्स कम होते जा रहा है। जैसे 1 रैंक है उसका 100 मार्क्स है, 2 92 है उसका कोई मार्क्स पता नहीं है हमको, 124 है उनका मार्क्स, 81 है, 168 है। यानी रैंक बढ़ते जा रहा है, मार्क्स कम होते जा रहा है। एक हमको बस यहाँ मिला, एक यहाँ, कि जिनका मार्क्स ज़्यादा है, 77.52 से मार्क्स ज़्यादा है, फिर भी इनका रैंक ज़्यादा है, इनका रैंक कम होना चाहिए था। तो हो सकता है इन्होंने गलत भरा हो अपना मार्क्स, एग्जैक्ट इनको पता नहीं हो सकता है इनका मार्क्स कम होगा। या हो भी, ये भी हो सकता है कि चूंकि यह एग्जाम 3 शिफ्ट में हुआ था, तो हो सकता है नॉर्मलाइजेशन के बाद इनका मार्क्स कुछ नहीं कर सकते दोस्तों। हो सकता है इन्होंने गलत मार्क्स बताया हो इसके बारे में, केवल इसका छोड़ दें इनका। हालांकि इनका रैंक ठीक है 221। इनका नाम में जाकर मैं देखा हूँ, साक्षी साक्षी एक देख लेता हूँ एक्चुअली, 1 मिनट, साक्षी जी का देख लेता हूँ। इन्होंने कितना अपना बताया है रैंक, 221। 221 पर जाके देखते हैं साक्षी हैं कि नहीं। तो बिल्कुल साक्षी हैं, और इनका 221 है। तो इनका बहुत बहुत कंग्रेचुलेसन्स। हालांकि आपने मार्क्स हमको लगता है कि सही नहीं बताया है, आप हो सकता है कि गलत कैलकुलेशन कर ली है, लेकिन आपका रैंक बहुत अच्छा है। तो आपका सिलेक्शन के बहुत अच्छे चांस है साक्षी जी, तो आपको बहुत बहुत मुबारक। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि इन्होंने इनका इनका बस ये हमको डाउट है, क्योंकि इनको कैलकुलेशन हमको लगता है गलत इन्होंने किया है।
और बाकी आप सभी के देख सकते हो जैसे रैंक बढ़ रहा है 240, 265 और धीरे-धीरे मार्क्स भी इधर कम होते जा रहा है। ठीक है दोस्तों? तो जिन्होंने तो ठीक है दोस्तों, तो इस आधार पर आप देख सकते हैं कि यह जो जारी किया है रिजल्ट, यह रैंक वाइज ही है। आप पूरा शुरू से अंत तक देख सकते हो। एक बार जिन्होंने पार्टिसिपेट किया उनका नाम ले लेता हूँ। सचिन शर्मा, लव कुमार, ऋचा सिन्हा, वीरेंद्र सिंह, प्रशांत भट्ट, साक्षी जायसवाल, और बाकी आप नाम देख सकते हो कि पंडरिया नाथ, मोहित कुमार गुप्ता, सुबोध कुमार, आनंद कुमार सैनी, श्रीकांत और नमो नारायण, सौरभ शर्मा, प्रशांत, हिमांशु कुमार, शालिनी कुमारी, कौशल अवस्थी, सतीश रावत, जितेंद्र कुमार वर्मा, इधर ऋतिक यादव, ठीक है, शालू, चंदन कुमार जी से मेरा आज बात भी किया था, ये देवघर के हैं। और सुशील कुमार वर्मा, पवन कुमार, अंतोष कुमार, भरतराम मीना। तो दोस्तों आप ये देख सकते हो जैसे जैसे इनका रैंक एक यहाँ पर इन्होंने बताया है, तो ये भी हमको लगता है कि गलत कैलकुलेशन किया होगा, क्योंकि खुद और एक दो जगह मुझे ही बस है, और बाकी सभी जगह आप देख सकते हैं कि मार्क्स धीरे धीरे घट रहा है तो रैंक बढ़ रहा है। ठीक है दोस्तों, तो यह हम कह सकते हैं कि यह जो जारी किया गया रैंक वाइज ही है। पिछले बार भी दोस्तों रैंक वाइज ही था। अब मुझे ये एनालिसिस इसलिए करना पड़ा क्योंकि एक फ्रेंड ने कमेंट किया था कि रैंक वाइज नहीं है, हम झूठी खबर फैला रहे हैं, झूठी इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। तो ये आपको मैं बता दूं कि झूठी इन्फॉर्मेशन नहीं है, रैंक वाइज है। पिछले बार भी रैंक वाइज था। अब आपने खुद देख लिया, आप सभी लोगों ने ही पार्टिसिपेट किया, आपके डेटा के आधार पर ये एनालिसिस किया हूँ, और आपको जो रिजल्ट में भी जाके दिखा दिया कि जिन्होंने जितना रैंक है भरा है उतना ही उनका है भी। एक दो और वेरीफाई कर सकते हैं, जैसे अंतोष कुमार इनका तो रैंक है ही नहीं, इन्होंने कैसे भरा है पता नहीं। पवन कुमार का देखते हैं कि 1208 पे है कि नहीं। तो पवन कुमार का 1208 इन्होंने भरा है, तो देखते हैं कि 1208 पे है कि नहीं। तो देख सकते हैं पवन कुमार भरा है 1208 पे, तो है। यानी मैक्सिमम लोगों ने जो भरा 99% लोगों ने एक्यूरेट डेटा भरा है। तो दोस्तों थैंक यू। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, एंड प्लीज शेयर दिस वीडियो टू योर फ्रेंड्स एंड रिलेटिव सो दैट दे कैन also get information about this, and please suggest me on which topic you want next video. Thank you friends.